कलकत्ता में आओ तुमको चाय मिलेगा, हिंदू मुस्लिम यहाँ भाई भाई मिलेगा। एक नंबर रसगुल्ला मिठाई मिलेगा, यहाँ लंदन मिलेगा दुबई मिलेगा। हम ईद भी मनाते, रमजान भी मनाते, दुर्गा पूजा भी मनाते, तो बसान भी मनाते। मियाँ भाई के दुकान अलीशान में आ जाते, बिरयानी खाते और सबको खिलाते। कोई घूमे टैक्सी से, कोई घूमे कार में, बड़ा बड़ा डील होता बड़ा बाजार में। लोगों का दिल यहाँ बड़ा है, हावड़ा ब्रिज बिना पिलर का खड़ा है। जाड़ा लगे यहाँ दिसंबर में भाई, भैया सुते भाभी साथ कंबल में भाई। चंबल का डाकू खुले आम मिलेगा, फैंसी में कपड़ा एक दाम मिलेगा। कि पढ़ा लिखा नहीं फिर भी काम मिलेगा, गर्मी का मौसम में आम